आज हम जिस टॉपिक पे नई वीडियो लेके आए हैं उस टॉपिक को आप पहले से भी जानते होंगे, लेकिन आज भी इस टॉपिक पे ये चीज बना हुआ है कि छींक का आना शुभ है कि अशुभ। जी हाँ, हमारी आज की टॉपिक है छींक। तो चलिए देखते हैं छींक क्या होती है। तो हम हैं कोचिंग वाले भैया से सोनू यादव, ठीक है। तो जानते हैं छींक का आना क्या होता है। देखिए, छींक जो है हमारी बॉडी में कई वजह से आती है। पहली वजह यह है कि आपके नाक में जो है म्यूकस मेम्ब्रेन होती है। अब म्यूकस मेम्ब्रेन के बीच में जब कभी डस्ट पार्टिकल जो फंस जाते हैं तो आपके बॉडी में इरिटेशन होता है, और इरिटेशन की वजह से आपका जो है लंग्स में जितनी एयर होती है वो पूरा एक साथ बॉडी से बाहर फेंकता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि आपके लंग्स से जितना हवैया आती है ना, वो हवैया होती है 160 किलोमीटर पर आवर के वेग से। इतने में पूरी बढ़िया देके हिल जाती है, ठीक है। अब छींक करना का है रिफ्लेक्स एक्शन है। इस शुभ और अशुभ नहीं होता। अगर कोई आपके सामने छींक रहा है ना तो बिल्कुल उसको घूरिए मत। उसने कोई काम नहीं किया, वो काम आप भी करते। इतना नहीं, अगर मान लीजिए आपके बॉडी में कोई बैक्टीरिया या वायरस आपके नाक के थ्रू अंदर जाना चाहता है तो आपकी बॉडी सेंसिटिव हो जाती है, और जैसे ही बैक्टीरिया या वायरस आपके नाक तक पहुंचता है वैसे ही आपके नाक में इरिटेशन होता है और फिर आप छींक मारते हैं, और जिससे वजह से बैक्टीरिया और वायरस बाहर रहते हैं। देखिए, आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम है, और इम्यून सिस्टम क्या कर रहा है, बैक्टीरिया और वायरस को आपकी बॉडी में इंटर करने से रोक रहा है। अब इम्यून सिस्टम का है कि कोरोना में सब लोग जान गए हैं ना, तो बार बार इसको बताना नहीं है, ठीक है। आप कोरोना आप एक ही बात सुने थे कि जिसका इम्यून सिस्टम अच्छा होगा उसको कोरोना नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए लास्ट चीज कि अगर आप छींक मार देते हैं उसके बाद आप क्या होता है रिलैक्स। देखिए तो मोहतरमा की तरह रिलैक्स हो जाएंगे। देखिए दिख रहा है ना। तो छींक का आना जो है एक रिफ्लेक्स एक्शन है, ये शुभ और अशुभ नहीं है। तो कैसी लगी हमारी वीडियो? हमारे चैनल कोचिंग वाले भैया को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए हमारा चैनल। जय हिंद, जय भारत।